नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए जिस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वो है ज़ेब्रॉनिक्स का KM2100 USB कीबोर्ड। तो चलिए देखते हैं क्या है इसके अंदर। ये जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक जैसा कि मैं फ़ील कर पा रहा हूँ, ये ठीक ठाक क्वालिटी वाला, बिल्ड क्वालिटी वाला एक कीबोर्ड है। और जैसा कि कंपनी ने इसके उसमें मेंशन किया है कि 114 कीज़ हैं इसमें, जिसमें से 12 मल्टीमीडिया कीज़ हैं। और कंपनी का दावा है कि इसके जो की कैप्स हैं, यानी कि जो प्रिंट्स दिए हुए हैं की कैप्स पर, वो UV प्रिंटेड हैं, यानी कि लंबे समय तक चलने वाले। और केबल जो अभी आप देख रहे हैं, ये 1.2 मीटर लंबी केबल है। तो ये कुल मिला के देखा जाए तो एक ठीक ठाक सा प्रोडक्ट है। और मैंने इसको चेक किया, ये इसके कीज़ जो हैं कुशन इफ़ेक्ट के साथ आते हैं, तो आप टाइप करेंगे तो मिनिमल नॉइज़ होगा इसमें। और ये पीछे आप देख रहे हैं, ये स्टैंड थोड़ा सा स्लैंटिंग पोजीशन में रखने के लिए, टाइप कर सकें आप आराम से, उसके लिए दिया हुआ है। और एक चीज़ इसमें ख़ास मैं बताना चाहूँगा, अभी आपको मैं 1 मिनट दिखाता हूँ इसमें। ये देखिए, ये रूपी के लिए अलग से एक की इन्होंने दी हुई है। ये तो कुल मिला के बहुत अच्छा कीबोर्ड है ये। और अमेज़ॉन पर अभी लिमिटेड टाइम डील चल रही है, 199 रुपीज़ में आपको ये कीबोर्ड मिल सकता है। तो अगर आपको कीबोर्ड की ज़रूरत है तो आप तुरंत जाकर इस कीबोर्ड को अभी ऑर्डर कर सकते हैं, क्योंकि ये डील लंबे समय तक रहने वाली नहीं है। तो लिंक मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो यू कैन गो एंड चेक इट। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।